जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं यहाँ पर बारिश बहुत ज़्यादा हो रही है रास अल खैमा के अंदर। और ये हम आपको दिखा रहे हैं यहाँ पर रास अल खैमा में बारिश के मंज़र जो आप देख रहे हैं। और यहाँ पर आपको एक अच्छी बात ये बताता हूँ कि बारिश के चांसेस बहुत कम बनते हैं यहाँ पे गल्फ़ एरिया के अंदर, टोटल जितना भी गल्फ़ एरिया है। और वैसे बारिश होना तो अच्छी बात है यहाँ पर स्पेशली, क्योंकि इतनी ज़्यादा, और ये देखें लाइटनिंग भी बहुत ज़्यादा हो रही है। ये साइड में बादल इतने ज़्यादा हैं जिसके इंतहा नहीं है। मतलब हम लोग बहुत कंफ्यूज भी होते हैं गाड़ी में, ख़ास करके जब ये ड्राइव का मसला आ जाए। और क्योंकि फिर सबके पास नई नई गाड़ियाँ होती हैं, तो बहरहाल एहतियात कीजिए बाकी सब लोग भी कि जो फ्लड एरिया है स्पेशली राउंड अबाउट और डीपली जो एरिया है वहाँ पर ना जाएं, कोई भी बंदा ना जाए। क्योंकि अगर गाड़ी आपका स्टक हो गया वहाँ पर तो फिर आपके लिए बहुत प्रॉब्लम बनेगी। और इसके लिए बस इतना सा ही बता सकते हैं आपको। और बाकी चलिए आज से हम स्टार्ट करते हैं अपने लाइव वीडियो के ऊपर। आपको लाइव कवरेज दिया करेंगे सारी रास अल खैमा, दुबई, अबू धाबी, फुजैरा, अलैन, शारजा, अजमान, उम्मुल क्वीन। मैंने आपको 7 स्टेट्स के नाम बता दिए अभी, ठीक है। और इनमें आपको सारी अभी लाइव कवरेज दिया करेंगे, ठीक है। चलें, बाकी मैं फिर बाद में आपके साथ कांटेक्ट करता हूँ। अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही, ठीक है। चलें, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा।